एक्षिर है कि मेरी शायरी में कुछ तो सच्चाई होगी कि कोई इश्क अपना खो दे तो कोई बड़ी बात नहीं कि कोई इश्क अपना खो दे तो कोई बड़ी बात नहीं और शायर अगर रो दे तो कोई बड़ी बात नहीं और शायर अगर रो दे तो कोई बड़ी बात नहीं और अभिश्रेश वो जो तुम कहती थी ना कि तुम्हारी बड़ी याद आती है वो जो तुम कहती थी ना कि तुम्हारी बड़ी याद आती है तो जरा ये भी बता दो कि किस-किस के बाद आती है और हम तो यूही अपने आपको खुश-किसमत समझते रहे आखिर में पता चला ये बात तो सब के बाद जाती है और है कि पलके नहीं बंद होती कहती उन्हें देखते जाओ अपनी महबत का पैगाम तुम उन्हें भेशते जाओ और तुम क्यों अपनी जवानी बरबात कर रहे हो उसके चक्कर में तुम क्यों अपनी जवानी बरबात कर रहे हो उसके चक्कर में वो एक दिन आशिक भी बदल लेगी तुम देखते जाओ रहे कि हम सफर पर बड़ी मुद्दद के बाद जसे कोई मंजल मिल गई हो बड़ी शिद्दद के बाद भीड में हम तनहां जरूर थे पर लगता था है भीड में जैसे एक महबबत मिल गई हो एक महबबत के बाद और एक है कि गवर फरमाईएगा कि पिंजरे से रिहा किया आजाद हो गया में पिंजरे से रिहा किया आजाद हो गया में पैटरी डाउन होगी पिंजरे से रिहा किया तो आजाद हो गया मैं कई आशिकों की एकलोती फर्याद हो गया मैं और लिखने लगा गजल शेरो शायरी तेरी मुहबबत में जाना बरबाद हो गया मैं और है कि एक हालात बदलने में जरा देर लगी शायरी लिखने में जरा देर लगी मैं कब का शामिल हो गया होता शायरों में तुम्हे छोड़ जाने में जरा देर लगी तुम्हे छोड़ जाने में जरा देर लगी और हस्ते हस्ते रोने लगा हूँ अब हस्ते हस्ते रोने लगा हूँ अब उसको रुलाने में जरा देर लगी और मुझे शक था, मुझे शक था, वो इश्क नहीं करती, मुझे शक था, कि वो इश्क नहीं करती, खुद को यकी दिलाने में जरा देर लगी और वो अब आके कहती है कि तुम ही सब कुछ हो वो अब आके कहती है कि तुम ही सब कुछ हो शायद रकीब को जाने में जरा देर लगी और वो आई थी लोट के मेरी मौत के दिन अजहान तुमको मौत आने में जरा देर लगी अधान तुमको मौत आने में जरा देर लगी और वो अब बिलक बिलक के रो रही है वो अब बिलक बिलक के रो रही है उसको लौट आने में जरा देर लगी उसको लौट आने में जरा देर लगी और एक है आकरी शेर कि वो ढलती शामे ना जाने क्यों नजर नहीं आती किसी के लिबास से अब खुश्बुए इतर नहीं आती जरा पता करो वो जिन्दा है या चल वसी मेरे कानों तग अब उनकी खबर नहीं आती